एक बार सैम ने कुछ लड़कों द्वारा फैलाए गए जाल में एक पक्षी को फंसते देखा। चिड़िया मदद के लिए चिल्ला रही थी। सैम ने उसे मुक्त कर दिया और पक्षी उड़ गया। कुछ दिनों बाद सैम एक पेड़ के नीचे खाना खा रहा था। अचानक उसी पक्षी ने झपट्टा मारा और उसका भोजन छीन लिया। सैम अपना पैर वापस छीनने के लिए उछला, लेकिन अपना संतुलन खो बैठा और नीचे गिर गया। वह कृतघ्न पक्षी पर क्रोधित था। हालांकि उसने एक जहरीले सांप को पेड़ पर रेंगते हुए देखा और समझ गया कि सांप ने उसे काट लिया होगा। पक्षी ने उसकी जान बचाई थी। नैतिक, किसी के इरादों को गलत मत समझो।